ପିଲାମାନେ ତମେ ଅଷ୍ଟମ ଶ୍ରେଣୀ ନବମ ଶ୍ରେଣୀ ଏବଂ ଯେଉଁ ଅନ୍ୟ ତଳ କ୍ଲାସ୍ ଗୁଡ଼ାକରେ ପଢ଼ୁଥିଲ ସେଠି ପିଲାମାନେ ତମେ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଚିତ୍ର ପଢ଼ିଛ, ବର୍ଗଚିତ୍ର ପଢ଼ିଥିଲ, ଆୟତ ଚିତ୍ର ପଢ଼ିଥିଲ, ସାମାନ୍ତରିକ ଚିତ୍ର ପଢ଼ିଛ, ରମ୍ବସ୍ ପଢ଼ିଛ, ଏମିତି ପିଲାମାନେ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଚିତ୍ର ତମେ ପଢ଼ିଛ। କିନ୍ତୁ ଆଜି ଆମେ ଗୋଟେ ନୂଆ ଚିତ୍ର ପଢ଼ିବା, କ'ଣ ପିଲାମାନେ ଯାହାର ନାଁ ହେଉଛି, ସେ ନୂଆ ଚିତ୍ରର ନାଁ ପିଲାମାନେ ହେଉଛି କ'ଣ ନା ବୃତ୍ତ, ଯାହାକୁ ଆମେ ଇଂଲିଶରେ କ'ଣ କହୁଛେ ନା ସର୍କଲ, ବୃତ୍ତ ବା ସର୍କଲ। ପିଲାମାନେ ତମେ ଯେଉଁ ବର୍ଗଚିତ୍ର ଆୟତ ଚିତ୍ର ଯାହା ଯାହା ପଢ଼ୁଥିଲ ସେଠି କୁହାଇଥିଲା ଯେ ବର୍ଗଚିତ୍ର ହଉ, ଆୟତ ଚିତ୍ର ହଉ, ସାମାନ୍ତରିକ ଚିତ୍ର ହଉ ବା ତମର ତ୍ରିଭୁଜ ଚତୁର୍ଭୁଜ ଯାହା ଯାହା ପଢ଼ିଥିଲ ସମସ୍ତେ କୁହାଇଥିଲା ଯେ ଏଗୁଡ଼ିକ ଗୋଟେ ଗୋଟିଏ ଜ୍ୟାମିତିକ ଚିତ୍ର। କ'ଣ କୁହାଇଥିଲା? ଏମାନେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଜ୍ୟାମିତିକ ଚିତ୍ର। ପିଲାମାନେ କାହିଁକି କୁହାଇଥିଲା? କାରଣ ଏମାନେ ସମସ୍ତେ ଯାହା ଯାହା ନାଁ ମୁଁ ଧରିଲି, ବର୍ଗଚିତ୍ର, ଆୟଚିତ୍ର, ଟ୍ରାପିଜିୟମ, ତ୍ରିଭୁଜ ଚତୁର୍ଭୁଜ ଯାହା ଯାହା ନାଁ ପିଲାମାନେ ପଢ଼ିଥିଲି, କାହିଁକି ଆମେ କହିଥିଲେ ଏମାନେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଜ୍ୟାମିତିକ ଚିତ୍ର? କାରଣ ଏମାନେ ହେଉଛନ୍ତି ବିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ସେଟ୍, ବିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ସେଟ୍। ପିଲାମାନେ ଏବେ ଯେଉଁ ଆମେ ବୃତ୍ତ ପଢ଼ିବା, ଏ ବୃତ୍ତ ମଧ୍ୟ ଏକ ଜ୍ୟାମିତିକ ଚିତ୍ର ଏବଂ ଏହା ମଧ୍ୟ ବିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ସେଟ୍, ବିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ସେଟ୍ ହେଉଛି ବୋଲି ତାକୁ କୁହାଯାଉଛି ଜ୍ୟାମିତିକ ଚିତ୍ର। ବୁଝିପାରୁଛ ସମସ୍ତେ? ତାହେଲେ ମୁଁ କହିବି ବୃତ୍ତ ହେଉଛି ପିଲାମାନେ କ'ଣ କହିଲି ପ୍ରଥମେ ନା ବୃତ୍ତ ହେଉଛି ବିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ସେଟ୍, ବୃତ୍ତ ହେଉଛି ପିଲାମାନେ ବିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ସେଟ୍, ବିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ସେଟ୍ ହେଉଛି ବୃତ୍ତ। ଆଚ୍ଛା, ବିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ସେଟ୍ ଅର୍ଥାତ୍ ମୁଁ ତ ଏମିତି ଏତିକି ବୃତ୍ତ, ଏମିତି ବିନ୍ଦୁ ନେଇଗଲେ ତ ବୃତ୍ତ ହେଇଯିବନି, ତା ଅର୍ଥ ଏଇ ବିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ସେଟ୍ ବା ଯେଉଁ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ବିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ସେଟ୍ ଆମେ ନେବା ପାଇଁ ଆମ ପାଇଁ କିଛି କଣ୍ଡିସନ ଅଛି, କିଛି ସର୍ତ୍ତ ଲାଗୁ ହୋଇଛି। ଯଦି ବିନ୍ଦୁମାନେ ସେହି ସର୍ତ୍ତ ଅନୁସାରେ ପିଲାମାନେ ବା ସେହି ସର୍ତ୍ତ ଅନୁସାରେ ଯେଉଁ ଯେଉଁ ବିନ୍ଦୁମାନେ ପିଲାମାନେ ସେହି ସେଟ୍ରେ ଆସୁଥିବେ ଆମେ ତାକୁ କହିପାରିବା ବୃତ୍ତ। ତାହେଲେ ସର୍ତ୍ତ କ'ଣ? ସର୍ତ୍ତଟା ପିଲାମାନେ ଯାହା ସେଇଟା ହେଉଛି ବୃତ୍ତର ସଂଜ୍ଞା, ସର୍ତ୍ତ ପିଲାମାନେ ଯାହା ସେଇଟା ହେଉଛି ବୃତ୍ତର ସଂଜ୍ଞା। ତାହେଲେ ବୃତ୍ତର ଆମେ ଯଦି ସଂଜ୍ଞା ଲେଖିବା ବର୍ତ୍ତମାନ, ମୁଁ ଯଦି ସଂଜ୍ଞା ଲେଖିବି ବୃତ୍ତର କ'ଣ ଲେଖିବି ନା ଏକ ସମତଳରେ, ଏକ ସମତଳରେ ଏକ ଦତ୍ତବିନ୍ଦୁ, ଏକ ସମତଳରେ ଏକ ଦତ୍ତବିନ୍ଦୁ ଓ ଠାରୁ, ଏକ ସମତଳରେ ଏକ ଦତ୍ତବିନ୍ଦୁ ଓ ଠାରୁ ଏକ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଦୂରତା, ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଦୂରତା ଆର୍, ସମତଳରେ ଏକ ଦତ୍ତବିନ୍ଦୁ ଓ ଠାରୁ ଏକ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଦୂରତା ଆର୍ ରେ ଥିବା ବିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ସେଟ୍କୁ ବୃତ୍ତ କୁହାଯାଏ। କ'ଣ ପିଲାମାନେ? ଏକ ସମତଳରେ ଏକ ଦତ୍ତବିନ୍ଦୁ ଓ ଠାରୁ ଏକ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଦୂରତା ଆର୍ରେ ଥିବା ବିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ସେଟ୍କୁ ଆମେ ବୃତ୍ତ କହିବା। ତାହେଲେ ଆମେ ଦେଖିବା ବର୍ତ୍ତମାନ ଚିତ୍ର କରିକି ପିଲାମାନେ କେମିତି ବୃତ୍ତ ହେଉଛି ବିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ସେଟ୍। ମୁଁ ଏଇଠି କହିଲି, ମୁଁ ତୁମକୁ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଏଇଠି ଚିତ୍ର କରି ଦେଖାଇ ଦେଉଛି। ଏକ ସମତଳ ପିଲାମାନେ ଆମେ କିଛି ବି ସମତଳ ନେଇପାରିବା, ତୁମ ପିଲାମାନେ ଯେଉଁ ଖାତା ସେଇଟା ଗୋଟେ ସମତଳ, ହ୍ୱାଇଟ୍ ବୋର୍ଡ଼ ଗୋଟେ ସମତଳ, ପିଲାମାନେ ତଳ ଫ୍ଲୋର୍ ଇଏ ଗୋଟେ ସମତଳ, ତୁମ ଯେକୌଣସି ସମତଳ। ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମକୁ ଏଇ ହ୍ୱାଇଟ୍ ବୋର୍ଡ଼ ସମତଳ, ଏକ ଦତ୍ତବିନ୍ଦୁ ଓ, ପିଲାମାନେ ଏକ ଦତ୍ତବିନ୍ଦୁ ଆମେ ନେଲେ କ'ଣ ନା ଓ, ଦତ୍ତବିନ୍ଦୁ ଓ ଠାରୁ ଏକ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଦୂରତା ଆର୍। ମୁଁ ଦୂରତା ପିଲାମାନେ ଏତିକି ନେଲି ଯେଉଁଟା ହେଲା ଆର୍, ଆଉ ଏଇ ଯେଉଁ ଦୂରତା ପିଲାମାନେ ନେଲି ଏକ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଦୂରତା ଆର୍ରେ ଅବସ୍ଥିତ ବିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ସେଟ୍, ତାର ତ ଏଇଠୁ ପିଲାମାନେ ଆମେ ୟାକୁ ଏମିତି ବୁଲେଇବା ଦେଖ ପିଲାମାନେ, ଏକ ସମତଳ ଦତ୍ତବିନ୍ଦୁ ଓ ଠାରୁ ଅର୍ଥାତ୍ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଦୂରତା ଆର୍ ପିଲାମାନେ କାହିଁକି କୁହାଗଲା ନା ଏଇଠୁ ପିଲାମାନେ ଇଏ ଯେତିକି ଏଇ ଦୂରତାର ପିଲାମାନେ ସବୁବେଳେ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ, ଏଇ ଦୂରତାଟା ସବୁବେଳେ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ,
এই দূরতাটা পিলামানে সবুলে সমান দূরতাটা যেহেতু সবুলে সমান বা কনস্ট্যান্ট সেইতিমে কোহলা নির্দিষ্ট দূরতা নির্দিষ্ট দূরতা পিলামানে এটা এইটা এই সবুটি পিলামানে এটা হচ্ছে আর সেইতিমে কোহলা এক সমতলরে এক দত্তবিন্দু ও ঠারু এক নির্দিষ্ট দূরতা আর রে থিবা বিন্দু মানকর সেটু আমি কহিবা পিলামানে কোন না বৃত্ত সমস্ত বুঝি পারলো বৃত্তর সংজ্ঞা বর্তমান গলা বৃত্তর সংজ্ঞা পিলামানে যাই সারলা পরে আমি বৃত্ত সম্পর্কিত আমি বৃত্ত সম্পর্কিত পিলামানে কিছু শব্দ বৃত্ত রিলেটেড কিছু শব্দ যাহাকু বুঝিবা এবং তার সংজ্ঞা মনে রাখিবা যেটা আমি বহুত নেসেসারি আমি বৃত্ত পড়িবা পাই বৃত্তর সব কোন কোন অংশ আছে বা বৃত্ত রিলেটেড সব কোন কোন জিনিস আমি দরকার জানিবা পাই প্রথমে পিলামানে আসিব কোন এক নম্বর আসিব পিলামানে ব্যাসার্ধ এক নম্বরে পিলামানে আসিব কোন না ব্যাসার্ধ মু যেতবে বৃত্ত পিলামানে অঙ্কন করিছিলি এঠি মু যেতবে বৃত্ত অঙ্কন করিছিলি পিলামানে এইটা হলা বৃত্তর কেন্দ্র ও এইটা হলা পিলামানে আর আউ এই যে আরটা মু কইছিলি পিলামানে প্রত্যেক বিন্দু পাই পিলামানে এইটা ডিসটান্স হচ্ছে আর প্রত্যেক বিন্দু ঠারু কেন্দ্রর দূরতা পিলা বৃত্ত উপরিস্থ প্রত্যেক বিন্দু ঠারু দূরতা পিলামানে হচ্ছে আর আউ এই যে আর পিলামানে দেখুছ যে লিখিছিল আমি নির্দিষ্ট দূরতা এই নির্দিষ্ট দূরতা পিলামানে কোন কুহাযায় না ব্যাসার্ধ কোন কুহাযায় পিলামানে ব্যাসার্ধ অর্থাৎ আমি যদি সংজ্ঞা লেখা ব্যাসার্ধর মু এয়া লিখিবি বৃত্তর কেন্দ্র বৃত্তর কেন্দ্র এবং বৃত্ত বৃত্তর কেন্দ্র এবং বৃত্ত উপরিস্থ যে কোনোসি বৃত্তর কেন্দ্র এবং বৃত্ত উপরিস্থ যে কোনোসি বিন্দুকু সংযোগ করুথিবা রেখা খণ্ডকু ব্যাসার্ধ কুহাযায় কোন পিলামানে বৃত্তর কেন্দ্র এবং বৃত্ত উপরিস্থ যে কোনোসি বিন্দুকু সংযোগ তথা রেখাখণ্ডকু আমি কহিবা কোন পিলামানে না ব্যাসার্ধ দেখ এটা বৃত্তর কেন্দ্র আর বৃত্ত উপরিস্থ যে কোনোসি বিন্দু পিলামানে বৃত্ত উপরে কেতে বিন্দু আছে না অসংখ্য বিন্দু আছে যেহেতু পিলামানে অসংখ্য বিন্দু আছে বৃত্ত উপরিস্থ তাহলে বৃত্তর কেন্দ্রকু আমি কতটা বিন্দু সহ সংযুক্ত করি পারিবা অসংখ্য বিন্দু সহ অর্থাৎ এটি গোটে জিনিস মু কই পারিবি গোটে বৃত্তর যেহেতু পিলামানে বৃত্ত উপরিস্থ অসংখ্য বিন্দু আছে গোটে বৃত্তর অসংখ্য ব্যাসার্ধ অঙ্কন করা সম্ভব কোন কইলি পিলামানে ব্যাসার্ধ তা মানে গোটে বৃত্তর বৃত্ত উপরিস্থ অসংখ্য বিন্দু আছে তা মানে আমি প্রত্যেক বিন্দু কেন্দ্র সহ সংযোগ করে পারিবা হ্যাঁ না যেতে বিন্দু আছে আমি প্রত্যেক বিন্দুকে সংযোগ করা কেন্দ্র সহিত যেটা ব্যাসার্ধ আমার তাহলে এমিতি কতটা ব্যাসার্ধ অঙ্কন সম্ভব না অসংখ্য ব্যাসার্ধ অঙ্কন সম্ভব বুঝিপারছ পিলামানে সমস্ত কথা হল তাহলে কোণ ব্যাসার্ধ সংজ্ঞা লিখিলি এবং সেকেন্ডরে এয়া কহিলি যে গোটিয়ে বৃত্তর অসংখ্য ব্যাসার্ধ অঙ্কন সম্ভব বুঝিপারছ পিলামানে পিলামানে এ ব্যাসার্ধকু আমি যে নির্দিষ্ট দূরতা নিয়েছিলে আর তাহলে ব্যাসার্ধকু পিলামানে এই আর অক্ষর দ্বারা সূচিত করা যায় ব্যাসার্ধকু পিলামানে আর অক্ষর দ্বারা সূচিত করা যায় বুঝিপারছ সমস্তে তারপর পিলামানে ব্যাসার্ধ গলা পরবর্তী ব্যাসার্ধ পরর পিলামানে যে অংশ হচ্ছে বৃত্ত রিলেটেড জিনিস যা মু কহিবি পরবর্তী জিনিস হচ্ছে পিলামানে কোণ না যা ব্যাসার্ধ পরে আমার আসবে পিলামানে কোণ না যা যা বা যা ইংলিশরে আমি কড় বলে কুচে যা আমি কাহ কহিবা পিলামানে সংজ্ঞা কুচি বৃত্ত উপরিস্থ বৃত্ত উপরিস্থ যে কোনোসি বৃত্ত উপরিস্থ যে কোনোসি দুই বিন্দু
को संजोग संजोग करूथिबा रेखाखंड को ज्या कहा जाए कौन कहली पिला माने देखो पिला माने एटा जदि वृत्त हुए वृत्त उपरिस्त जे कोनोसी दुई बिंदु एनी टू एठी गोटे बिंदु नेबी एठी गोटे बिंदु नेबी पिला माने देखो जोग कली एठी गोटे बिंदु एठी गोटे बिंदु जोग कली एठी गोटे पिला माने देखो वृत्त उपरिस्त जे कोनोसी दुई बिंदु को संजोग करथुआ रेखाखंड को आमे कोन कहिबा ना ज्या ताले मते कुह वर्तमान एमिती केतडा ज्यांकन संभव आमे वृत्त उपरिस्त जे कोनोसी दुई बिंदु वृत्त उपरिस्त बिंदु पिला माने केतटा ना असंख्य जेहेतु पिला माने वृत्त उपरिस्त असंख्य बिंदु अछंती आमे एमिती पिला माने केतरा ज्यांकन करि परिबा ना असंख्य ज्यांकन करि परिबा व्यासादरे मु कहितली असंख्य व्यासाद अंकन करि परिबा एबे ज्यार कहिली भी असंख्य ज्या पिला माने अंकन करि परिबा तृतीय जिनस पिला माने कहूची ता परवर्ती शब्द पिला माने वृत्तर जिनस होची कौन ना व्यास किंतु व्यास पढ़ा पूर्व मु तुमको वृत्त विषय में किसी छोट जिनस कहूँ गोटे गोटे जिनस जोटा जाना दरकार तुम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सर्ट क्वेश्चन जिनस आसपा प्रथम पॉइंट कह पाने एक सरल रेखारे अवस्थित एक सरल रेखारे अवस्थित नथिबा तीनोटी बिंदु मध्य देई गोटिए वृत्त अंकन करा जाई पारिबो कौन बुझ पिला माने गोटिए सरल रेखारे अवस्थित नथिबा तीनोटी बिंदु दे गोटिए वृत्त अंकन करा जाई पारिबो पिला माने आमे एरा प्रमाण करिबा यार प्रमाण आमे करिबा तमरो अछि आगेरे प्रमेय 2.2 बा 2.3 मोर मन पड़ुनि पिला माने यार प्रमाण करा जाबो तमरो आगेरे प्रमेय अछि आमे जो स्टेटमेंट मु लेखिले लाइनटा जे गोटिए सरल रेखार अवस्था नथिबा तीनोटी बिंदु मध्य देई गोटिए वृत्त अंकन करा जाई पारिबो आमे आगु प्रमाण सह पिला माने करिया अर्थात मु जदि गोटे वृत्त पिला माने लिखिबी गोटे वृत्त मन कर ए वृत्त ना होची एस जो एस वृत्त पिला माने तीनटा बिंदु मन कर एठी ए बी आउ सी मन कर तीनटा बिंदु पिला माने एई एस वृत्त को आमे ए बी सी वृत्त भी कही परिबा जेहेतु पिला माने मु कहली तीनटा बिंदु दे कि गोटिए वृत्त अंकन करा जाई परिबो आमे से तीनटा बिंदु ए बी सी वृत्त बोला को कही परिबा बाकु जे सिंबल रे आमे लिखिबा सिंबल रे पिला माने एमिति लिखि लेखा जाय वृत्त को सिंबल रे पिला माने एमिति लिखा जाय ए बी सी वृत्त को आमे वृत्त को सिंबल रे एमिति लिखिबा पिला माने बुझी पर समस्ते तृतीय जिनस पिला माने हला एटा प्रथम जिनस गला द्वितीय जिनस हला पिला माने कोन द्वितीय जिनस होउची आमे दशम श्रेणी तमे जो आलोचना आमे करिबा वृत्त वृत्त उपरिस्त वृत्तर बहिस्त अंतरदेश बहिर्देश आमे जहा जहा पिला आलोचना करा वृत्त विषय रे ए समस्त बिंदु आमे गोटिए समतल ऊपर अवस्थित पढ़िबा आमे तेई तम दशम श्रेणी पई पिला माने जहा जहा वृत्तर आमे पढ़िबा जते जिनस पढ़िबा वृत्तर आगु को जहा पढ़िबा एपे जहा पढ़ुचे सबु जिनस पिला माने वृत्तर वृत्त एवं समस्त बिंदु गोटिए समतल अवस्थित होइथिबे द्वितीय पॉइंट मु लेखुची पिला माने वृत्त ओ अन्य समस्त बिंदु एक समतल रे अवस्थित बुझिपार पिला माने तमे ए जो क्लास टेन रे आमे जो आलोचना करिबा एटा जेहेतु वृत्त विषय आमे संपूर्ण वृत्त विषय रे पढ़िबा आ मन रख आमे
वृत्तर वृत्त तो देखिले वृत्त आउ तर अन्य समस्त बिंदु अंतर्देश बहिर्देश आगे आम पढ़ा ये समस्त जहाँ जहाँ बिंदु पिला माने समस्ते एक समतल रही थे एक समतल रही वृत्त विषय आम आलोचना दशम श्रेणी में करवा बर्तमान पे दिन इंपोर्टेंट पॉइंट लिख सारे तुम्हें सर्ट क्वेश्चन आसो आम रही ज्या पाखे व्यासार्ध पे पढ़ी ज्या पढ़ी एवं पढ़ा पे कौन ना व्यास परवर्त पद जो व्यास व्यास पे संज्ञा कौन कहूँ जो ज्या जो ज्या वृत्तर केन्द्र अवस्थित जो ज्या वृत्तर केन्द्र अवस्थित उक्त ज्या को आम व्यास कह व्यास कह जाए कौन कह पाने जो ज्या वृत्तर केन्द्र अवस्थित ताकू आम कह कौन ना व्यास अर्थात यूर गोटे जिन पे क्लीअर हो गला अर्थात व्यासटा भी गोटे ज्या कहीं आमर ज्या सर्त कौन ना पे वृत्तर बिंदु दीटा बा जो दीटा पे प्रांत बिंदु आमर हे कौन से मनकर ज्यार दीटा प्रांत बिंदु दीटा जाक वृत्त उपर अवस्थित दरकार पे यहाँ तो ज्या कहते ना यहाँ ज्या कहते जे वृत्त उपरिस्थ जेकोसी दुई बिंदु अर्थात मुझे बर्तमान गोटे व्यास पे अंकन करी वृत्तर केन्द्र दे कि मनकर मु वृत्तर केन्द्र दे गोटे व्यास पे अंकन कली एटा गोटे जाना ना कारण देख तार दीटा प्रांत बिंदु वृत्त उपर अवस्थित हाँ ना जेहेतु पे दीटा प्रांत बिंदु वृत्त उपरिस्थ ताल आम एटा बर्तमान आम पर कौन गोटे ज्या किंतु ज्यापी तो आम एति जिनस पाईगले कंडीशन कहला ज्या आउ ज्या वृत्तर केन्द्र पे अवस्थित होता अर्थ पे देख वृत्तर केन्द्र अवस्थित जो हो गला ज्या आम कहीदे पे कौन ना वृत्तर व्यास जो ज्या वृत्तर केन्द्र अवस्थित ताकू आम कौन कहले पे ना वृत्तर व्यास बुझिपार पे व्यास को आम सूचित करने व्यवहार करू डी लेटर व्यास को पे डी अक्षर द्वारा सूचित कराए जहाँ इंग्लीश में कहे डायमीटर व्यासार्ध को पे कहते रेडियस बोली आर एठी व्यास को डायमीटर पर डी पे देख तुम्हें ये मुझे गोटे जिनस कहीपरि पे जदि पे यहीटा होगा वृत्तर केन्द्र ओ वृत्तर केन्द्र पे ओ मु ना देदे पे व्यास हूँ ए आउ बी व्यास हूँ ए बी पे तुम ये कहींपर ओ एज इक्वल टू ओ बी कहीं ओ ए भी वृत्तर व्यासार्ध ओ बी भी वृत्तर व्यासार्ध तुम कहींपर ओ एज इक्वल टू ओ बी मुझे बर्तमान ए बी लिखी ए बी इज इक्वल टू ओ ए प्लस ओ बी पे देख जेहेतु ओ ए ओ बी दुटाक सामान आम ए लिखिपर टू ओ ए लिखिपर किंबा मु टू ओ बी भी लिखिपर मो इच्छा टू ओ ए लिखिपर टू ओ बी भी लिखिपर ताल पे आमर ए बीटा हूँ कौन ना व्यास आउ ओ ए ओ बी ए दिजन हो कौन पे ना व्यासार्ध ताल मुझे लिखिपर पे जे व्यास इज इक्वल टू टू इंटु व्यासार्ध कौन लिखी पे आम कौन पाइले व्यास इज इक्वल टू टू इंटु व्यासार्ध यह मुझे लिखिपर पे व्यास इज इक्वल टू टू इंटु व्यासार्ध बा मुझे यह कह व्यासार्ध इज इक्वल टू व्यास बाय टू यह कहीपर पे व्यास इज इक्वल टू इंटु व्यासार्ध बा व्यासार्ध इज इक्वल टू व्यास बाय टू यह कहीपर समस्त बुझीपार पे मो कथा ताल आम व्यासार्ध पे पढ़िले ज्या पढ़िले व्यास पढ़िले बर्तमान पढ़ा आम कौन व्यासार्ध इज इक्वल टू आम पाइले कौन ना व्यास बाय टू
एटी गोटे स्टार मार्क पॉइंट पिला मन लिखि दियो व्यास वृत्तर बृहत्तम ज्या पिला मन वेरी इंपोर्टेंट पॉइंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आसो शॉर्ट क्वेश्चन व्यास वृत्तर बृहत्तम ज्या व्यास वृत्तर पिला मन बृहत्तम ज्या वर्तमान आम पे पढ़ा कि आउ किसी जिनस पढ़ा आम बर्तमान कौन कौन पढ़ले ज्या पढ़ले व्यासार्ध पढ़ले व्यास पढ़ले वर्तमान आम पढ़ा वृत्तर अंतर्देश एवं बहिर्देश कौन पढ़ा पाने वृत्तर अंतर्देश एवं बहिर्देश पाने वृत्तर अंतर्देश बहिर्देश बुझापी आम कौन करवा आम कौन समतल पाने भलि मन रख आम कौन समतल जदि गोटे वृत्त अंकन करुचे मनकर पाने ये गोटे समतल मुझे समतल गोटे वृत्त पे अंकन करुचे जदि आम समतल पे गोटे वृत्त अंकन करुचे ताहले वृत्तटा पिला माने देखो जदि आम कौन समतल वृत्त पे अंकन करुचे ताहले ए वृत्तटा समतल को तीन भाग में विभक्त करे कौन सी समतल एक वृत्त अंकन कले वृत्तटी समतल को तीन भाग में विभक्त करे एक रे पिला माने कौन ना निजे वृत्त दुई रे आसिब वृत्तर अंतर्देश तीन रे पिला माने वृत्तर बहिर्देश तीनटा पिला माने एक रे हला वृत्त दुई वृत्तर अंतर्देश तीन आसा वृत्तर बहिर्देश ताहले वृत्त पिला माने कहा कहिबा ना पिला माने देखो यही जो लाइन टा मु टाणी ए जो लाइन पिला माने वृत्त कहले केवल लाइन टा को बुझाए एटा वृत्त आउ पिला माने एही भीतर जहाँ जहाँ देखु जो तुम ये सब हूँ पिला माने कौन ना वृत्तर अंतर्देश ये सब हूँ पिला माने वृत्तर अंतर्देश आउ बाहर पिला माने जो जिनस देखि रहा सब ये हूँ पिला माने कौन ना वृत्तर बहिर्देश ताहले मु कौन कहली आमे जदि समतल गोटे वृत्त पिला माने अंकन करुचे वृत्तटा समतल को तीन भाग विभक्त करे एक रे कहली वृत्त दुई रे कहली वृत्तर अंतर्देश तीन रे कहली वृत्तर बहिर्देश ताहले आमे वृत्तर अंतर्देश बहिर्देश मु तुमको चित्र करके देखेदेली वर्तमान आमे टिके जामिति बात आमर जो वृत्तर अंश सब पढ़ीचे आमे वृत्त को लेकिन वर्तमान मु चित्र देखेदेली वर्तमान आम जामिति रे बुझिबा जे केमिति वृत्तर अंतर्देश वृत्तर बहिर्देश कौन आमे जे जामिति अनुसार बुझिबा पिला माने देखो एटा भी बिंदु मानकर सेट ए भीतरटा भी बिंदु मानकर सेट बाहरटा भी बिंदु मानकर सेट ये समस्त हो पिला माने बिंदु मानकर सेट मन कर मु पिला माने एई जगह गोटे बिंदु नौ चेष्टा कर बुझेपी एटा हूँ वृत्तर केन्द्र पिला माने ओ मु पिला माने एई जगह गोटे बिंदु नेली एई बिंदुर नाम दे दौ ए पिला माने वृत्तर व्यासार्ध आम अंकन करवा एटा हूँ आर मु तुम आखि आगे बर्तमान ओ ए पिला माने अंकन करमें ये निश्चित कहींपर समस्त देखिकी जे ओ ए लेस दैन आर निश्चित कहींपर ओ ए लेस दैन आर अर्थात पिला माने ओ ए रो दैर्घ्य व्यासार्धर दैर्घ्य ठारु कम हाँ कि नहीं ओ ए रो दैर्घ्य व्यासार्ध दैर्घ्य ठारु कम पिला माने वृत्तर ए जो पार्ट देखु भीतर पार्टा जो अंशर आम जिते बिंदु पिला माने नबा प्रत्येक बिंदु बा से बिंदु सांगे जदि वृत्तर केन्द्र को आम संजोग कराइबा मो मन ये पिला नौ गोटे एटी गोटे नौ नेली ये भी नौ आम जब वृत्तर केन्द्र को संजोग करा पाने जो रेखाखंड तैयारी हम से ही रेखाखंड दैर्घ्य पाने वृत्तर व्यासार्ध ठार सर्वदा छोट हम बुझिपार पाने कथा मु ना दे दौर ए बी सी डी ई पाने आम देख ए नेली बी नेली सी नेली डी नेली ई नेली आउ प्रत्येक को मु केन्द्र सांगे संजोग कर देख प्रत्येक रेखाखंड मूल्य वृत्तर केन्द्र ठार पाने कौन सरी प्रत्येक रेखाखंड मूल्य वृत्तर व्यासार्ध ठार पाने कौन ना क्षुद्रतर आउ
पाने जो बिंदु मान सब अच्छी बिंदु मानकर समाहर को लेकिन पिला माने आमर कौन अच्छी ना वृत्तर अंतर्देश गठित समस्त बुझिपार पिला माने अर्थात मुटा कह तुमको गोटे लाइन में कह बिंदु मानकर दूरता वृत्तर व्यासार्ध ठार क्षुद्रतर उक्त बिंदु मानकर सेट को नहीं वृत्तर अंतर्देश पिला माने गठित समस्त बुझिपार मु वर्तमान पिला माने बहिर्देश देखा एठी देख गोटे बिंदु नौ एठी ना दे दूँ पी क्यू एठी दे देली आर एठी दे देली एस आउ प्रत्येक पिला माने जोग कली प्रत्येक पॉइंट को मुझे जोग कली पी क्यू आर एस चारटा पॉइंट को जोग कली तुम्हें ये देखिपार पिला माने ओ पी ओ क्यू ओ आर आउ ओ एस यही समस्त पिला माने वृत्तर व्यासार्ध ठार बृहत्तर देख तुम देखिपार समस्ते आखि आगे वृत्तर व्यासार्ध बृहत्तर पिला माने जो जो बिंदु माने वृत्तर व्यासार्ध ठार बृहत्तर से बिंदु मानकर सेट बा समाहार को नहीं वृत्तर बहिर्देश पिला माने गठित बुझिपार पिला माने मु कौन कहली जो जो बिंदु गुड़िक पिला माने जो बिंदु गुड़िक वृत्तर व्यासार्ध ठार कम दूर रे बा जो बिंदु गुड़ी आम वृत्तर केन्द्र सह संजोग कले तार दैर्घ्य वृत्तर व्यासार्ध ठार कम हम से बिंदु मानकर सेट बा से बिंदु मानकर समाहार को नहीं वृत्तर अंतर्देश या जो बिंदु मानकर जो बिंदु मान को वृत्तर केन्द्र सह जोग कलापर जार दैर्घ्य पिला माने वृत्तर व्यासार्ध ठार अधिक से बिंदु मानकर समाहार बा सेट को लेकिन वृत्तर बहिर्देश पिला माने तैयारी आउ निजे वृत्त पिला माने कहली यहाँ है निजे वृत्त यार या उपर आम जेकोसी बिंदु पिला अंकन करवा आम आलोचना कर सारीचे प्रत्येक बिंदु पर व्यासार्ध पिला माने कौन हम ना सामान हम वृत्तर अंतर्देशर प्रत्येक बिंदु व्यासार्ध ठार सान वृत्तर बहिर्देशर प्रत्येक बिंदु व्यासार्ध ठार बड़ आ वृत्त उपरिस्थ प्रत्येक बिंदु आम गोटे गोटे पिला माने कौन ना व्यासार्ध बुझिपार प्रत्येक बिंदु अर्थात जदि से बिंदु को आम जोग करे क्या सहित केन्द्र सहित बिंदु गुड़ा व्यासार्थ केमी हम कहार तात्पर्य हूँ प्रत्येक बिंदु कह अर्थ जदि से बिंदु को आम वृत्तर केन्द्र सहित पिला माने कौन करे ना संजोग करे समस्ते बुझिपार पिला माने मो कथा वर्तमान ये गोटे शब्द आस पा ना उत्तल सेट गोटे कनसेप्ट पे आसला आम कौन ना उत्तल सेट तुम्हें जो बड़े पाने त्रिभुज पढ़ी चतुर्भुज पढ़ी तुमको सेठी भी नवम श्रेणी में पढ़ाई जे उत्तल सेट गोटे शब्द पे पढ़ी उत्तल सेट पे कौन मन कर मु गोटे त्रिभुज नेबी पिलामाने जेमिति वृत्त समतल को तीन भाग विभक्त करमी पिलामाने त्रिभुज तीन भाग विभक्त करान जिनस गोटे निजे त्रिभुज त्रिभुज अंतर्देश त्रिभुज बहिर्देश उत्तल सेट अर्थ कौन मुझे अंतर्देश दुईटा बिंदु नौची आ दुईटा बिंदु को जोग कर रेखाखंड सर्वदा जदि त्रिभुज अंतर्देश रहा आम कह उत्तल सेट किंबा जदि त्रिभुज बाहर दुटा बिंदु नौ बहिर्देश दुटा बिंदु को जोग कले जो रेखाखंड तैयारी हम जदि से रेखाखंड त्रिभुज बहिर्देश रहा आम कह उत्तल सेट से सामान जिन बर्तमान वृत्तर पे जदि से सामान जिन आम वृत्तर करवा मु पाने वृत्त अंकन कली वृत्त अंकन कर सारापर वृत्तर अंतर्देश दुटा बिंदु नवा वृत्तर बहिर्देश दुटा बिंदु नवा एवं वृत्त उपर दुटा बिंदु नवा पाने दुटा अंतरदेश बिंदु ने दुटा बिंदु नी बहिर्देश दुटा बिंदु ने वृत्त उपर आम उक्त दुईटा बिंदु को जोग करवा पाने देख मुझ कली जोग कलापर मु कौन कहली जोग कलापर जदि जो बिंदु दुटा तुम नहीं अंतर्देश रेखाखंड अंतर्देश रहा दरकार जो बिंदुरा नहीं बहिर्देश रेखाखंड रहा दरकार बहिर्देश
आ जो बिंदु नहीं वृत्त उपरिस्थ पाने से ही रेखाखंड उपरिस्थ रहा दरकार हेले जाइकी आम कह उत्तल सेट ताल बर्तमान मुझे देख तुम आखि आगे पाने अंतर्देश दुटा बिंदु को ए बी नहीं बहिर्देश बिंदु को सी डी नहीं वृत्त उपरिस्थ बिंदुटा को ई एफ नहीं पाने बहिर्देश बिंदुटा सी डी रेखाखंड सी डी वर्ष बर्तमान गलाहारी बहिर्देश अंतर्देश बिंदु ए आउ बी रेखाखंड अंकन कली ए बी पाने ए बी गला बहिर्देश अंतर्देश वृत्त उपरिस्थ बिंदु पाने इएफ देख इएफ जोग कर देख इएफर प्रत्येक अंश पाने वृत्त उपरिस्थ ना कहीं देख तुम देखिपुव ये अंश दिग वृत्तर पाने गलाहारी कौन वृत्तर अंतर्देश गलाहारी किंतु आम कंडीशन से ना रेखाखंड प्रत्येक अंश जदि वृत्त उपरिस्थ होता तेल आम आपको उत्तल सेट बोली कही था किंतु जेहेतु पाने यार किसी अंश पलगला किसी अंश तो कहजन अधिकांश अंश पलगला वृत्तर अंतर्देश प्रथम जिनस पाने प्रथम कथा मुझे लिखी जे वृत्त एक उत्तल सेट नुहे वृत्त एक वृत्त एक उत्तल सेट नुहे। अच्छा बर्तमान आस पाने वृत्तर अंतर्देश मु गोटे बिंदु नहीं सरी दीटा बिंदु नहीं ए बी आउ दीटा नवा आउ दीटा नवा पाने आम देख आम जिते रेखाखंड अंकन कले आम देखुचे प्रत्येक रेखाखंड वृत्तर अंतर्देश दे जाए दुई नंबर लिखी वृत्तर अंतर्देश एक उत्तल सेट यह लिखी कौन लिखी वृत्तर अंतर्देश एक उत्तल सेट बर्तमान पाने तीन नंबर को आसवा बहिर्देश बर्तमान जदि बहिर्देश को आसवा देख आम गोटे रेखाखंड अंकन करें सी डी बहिर्देश जाऊला देखा आउ गोटे अंकन करवा ये भी बहिर्देश गला हारी देखिए आउ गोटे अंकन करवा एटी नेली पाने देख आपको जोड़ी या जोड़ा बेल देख मुझे एम एन पे अंकन कली देख तार प्रत्येक अंश बहिर्देश गला ना गला कि गला ना कि अंश गला अंतर्देश कि अंश रहा वृत्त उपरिस्थ आउ कि अंश रहा बहिर्देश जेहेतु पाने उक्त रेखाखंडर प्रत्येक अंश वृत्तर बहिर्देश गला ना तो आम वृत्तर बहिर्देश को मध्य उत्तल सेट कही पारिबा नहीं। तीन नंबर लिखी पाने वृत्तर बहिर्देश उत्तल सेट नुहे कौन कहली पाने वृत्तर बहिर्देश उत्तल सेट नुहे अर्थात मु तुमको देखली पाने वृत्तर अंतर्देश उत्तल सेट निजे वृत्त उत्तल सेट नुहे कि वृत्तर बहिर्देश पाने उत्तल सेट नुहे समस्त पाने क्रिस्टल क्लीयर हो किसी डाउट नथिबो समस्ते बुझीपार्ज तापर आम जाना जे आउ गोटे जिनस जाना सर्वसम वृत्त सर्वसम वृत्त कौन मुझे पाने सर्वसम वृत्त कौन कौन पाने पढ़वा ना सर्वसम वृत्त सर्वसम वृत्त सर्वसम वृत्त पाने का कह जदि जदि दुईटी जदि दुईटी वृत्तर व्यासार्ध समान हुए तेबे वृत्त द्वय को सर्वसम वृत्त कहा जाए कौन पाने कहली जदि दीटा वृत्त पाने दीटा अलग अलग वृत्त गोटे वृत्तर तो प्रत्येक व्यासार्ध सामान
तेणुक गोटे वृत्तर किसी कम ना दीटा वृत्त पिला माने ये गोटे वृत्त नी मु एस वन वृत्त एटी गोटे वृत्त नी एस टू वृत्त यार व्यासार्ध अंकन कली यार व्यासार्ध अंकन कली व्यासार्ध पिला माने यार ओ ए यार व्यासार्ध है ओ बी जदि दीटा अलग अलग वृत्तर पिला माने व्यासार्ध दीटा को समान ओ ए गोटे वृत्त ओ बी गोटे वृत्त सॉरी कौन भाई एडिट हम दीटा वृत्तर जदि व्यासार्ध समान एस वन गोटे वृत्त एस टू गोटे वृत्त एस वन वृत्तर व्यासार्ध ओ ए एस टू वृत्तर व्यासार्ध हो पिला माने किए ना ओ बी जदि ये ओ ए इज इक्वल टू ओ बी हो जाए अर्थात जो दीटा वृत्तर व्यासार्ध समान हो जाए आम एस वन आस टू वृत्त को आम कौन कह सर्वसम वृत्त बुझिपार पाने कौन कह सर्वसम वृत्त बर्तमान सर्वसम वृत्त पर आ गोटे जिन छोट जिन कहीदेवि जार ना हूँ पाने सर्वसम ज्या आ गोटे जिन पानेदेवि सर्वसम ज्या इतनी पाने आम तुम उपपाद्य को जी डायरेक्ट कारण आम अलरेडी सब जिन जा सारे प्राय वृत्त विषय आम बर्तमान आउ गोटे छोट जिन लिखा जार ना है सर्वसम ज्या गोटे वृत्तर अथवा एकाधिक सर्वसम वृत्तर जे ज्या गुड़िकर दैर्घ्य समान गोटे वृत्तर अथवा एकाधिक सर्वसम वृत्तर जो ज्या गुड़िकर दैर्घ्य समान उक्त ज्या गुड़ी सर्वसम ज्या बोली कह जाए बुझिगल पिला माने कथा गोटे वृत्तर बा एकाधिक सर्वसम वृत्तर कहीं सर्वसम वृत्त कहार कारण कौन गोटे वृत्तर प्रति व्यास दैर्घ्य समान आउ सर्वसम वृत्तर व्यासार्ध मध्य समान से कहगला गोटे वृत्तर अथवा एकाधिक सर्वसम वृत्तर जो ज्या गुड़िकर दैर्घ्य समान पिला माने उक्त ज्या गुड़ कौन कह जाए ना सर्वसम ज्या।